अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मकामी मालूमात के साथ मैं अली। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और मुस्लिम लीग के रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक ने सुप्रीम कोर्ट की जानिब से रिटायर्ड जजेस और उनकी बीवियों के लिए सिक्योरिटी फराम करने के हुक्म पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने वज़ारत दाखिला को ख़त लिखा था कि हर रिटायर्ड जज को 3 पुलिस एहलकार फराम किए जाएँ, जिस पर ख्वाजा साद रफ़ीक ने सोशल मीडिया पर इसे इंसाफ और आम आदमी के हुकूक के मुनाफी करार दिया। पंजाब पुलिस के तर्जुमान के मुताबिक सैलाब मुतासर इलाकों में जारी रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन के दौरान अब तक 6,81,000 से ज़ायद अफराद और 6,24,000 से ज़ायद मवेशी महफूज मकामात पर मुंतकिल किए गए। 16,000 से ज़ायद एहलकार, 770 गाड़ियाँ और 40 कश्तियाँ ऑपरेशन में हिस्सा ले रही हैं, जबकि सेफ सिटी की थर्मल इमेजिंग और ड्रोन कैमरों से निगरानी और पेट्रोलिंग बढ़ा दी गई है। तिरिंडा मोहम्मद पनाह में वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ सैलाब से मुतासर इलाकों के दौरे पर बस्ती गुल मोहम्मद गंगा पहुंची, जहां उन्होंने रेस्क्यू और इंतजामिया टीम को शाबाश देते हुए इमदादी चेक तकसीम किए। डिप्टी कमिश्नर रहीम यार खान ने उन्हें सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी, जबकि वज़ीर आला ने आर्जी क्लासरूम में बच्चों से मुलाकात करके तहाइफ भी दिए। साहिवाल में मरकजी मुस्लिम लीग के अहदेदारों की जानिब से सैलाब मुतासरीन के लिए कायम कैंप में पक्के पकाए खाने और खुश्क राशन के वसी इंतजाम किए गए हैं। इस हवाले से मज़ीद तफसील बताएंगे राना सदाम हुसैन। जी सदाम हुसैन, बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुतुब शाना पुल पर मौजूद है हमारे साथ पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के अहदेदार मौजूद हैं। सलाम मुतासरीन की खिदमत के लिए हम वक्त मौजूद हैं यहाँ पे, उनसे जानते हैं इस हवाले से कि उन्होंने क्या खिदमत की है। कुतुब शाना रावी पुल पे हम इस वक्त मौजूद हैं। यहाँ पर रात तकरीबन 2.25 लाख क्यूसेक का रेला आया था, तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे हमारा फ्लड रिलीफ कैंप मौजूद है। यहाँ से पक्का पकाया खाना, पीछे जो बस्तियाँ हैं 12 से 15 बस्तियाँ हैं, जिनमें से मूसा नगर है, कोडे शाह है, इसी तरह से औरंगाबाद है। इनमें अल्हम्दुलिल्लाह हमने पक्का पकाया खाना तकसीम किया है और अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ हम मेडिकल कैंप भी लगा रहे हैं और सर्वे की बुनियाद पर इंशाल्लाह जो फैमिलीज़ मुतासरीन में हैं उनमें इंशाल्लाह खुश्क राशन की तकसीम का अमल भी जारी है। तो इसके साथ हमारे इस इलाके के जो MPA के ज़िम्मेदार हैं इंजीनियर रज़वान हमीद साहब, वो भी मौजूद हैं। इंशाल्लाह वो भी आपसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग साहिवाल इस टाइम रिलीफ़ का काम जारी रखे हुए है। जो मरीज़ हैं उनको ट्रीटमेंट दी जा रही है, मेडिसिन दी जा रही हैं। इसके अलावा पानी में जो लोग घिरे हुए हैं उनको भी रेस्क्यू किया जा रहा है और इसके अलावा इनके पका पकाया खाना भी अल्हम्दुलिल्लाह डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह रिलीफ़ का काम और ख़िदमत का काम हम जारी सारी हैं। आवाम से भी गुजारिश है कि वो हमारे साथ तामुन करें ताकि मुसीबत की इस घड़ी में हम सब जो हैं मुत्तहिद हो के एक कौम हो के जो इस मुसीबत का, इस सैलाब का हम मुकाबला कर सकें और अल्लाह की बारगाह में हम मग़फ़रत भी मांगें। अस्सलाम वालेकुम जी। हम 3-4 दिन से जो है ना ये कैंप लगाया हुआ है, तो जितने भी लोग आ रहे हैं, पेशेंट आ रहे हैं, 50, 60, 100 जितने भी पेशेंट आए हम उनको दवाई दे रहे हैं और मेडिसिन जो भी उनको तकलीफ़ है हम उनको जो है ना वो दे रहे हैं। जितना भी हो सके हम उनके लिए काम करेंगे और फ्री काम कर रहे हैं। तो इन लोगों से अपील है कि हमारी जो है ना वो हौसला अफजाई के यहाँ आएँ और हमसे तावन करें। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के अहदेदार, उनका कहना है कि इस मुसीबत की घड़ी में हम जो सलाम मुतासिन हैं उनके साथ हैं। पक्का पकाया खाना, मेडिसिन का कैंप लगाया हुआ 3-4 रोज़ से यहाँ पे मुसलसल है, लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है। तो लोगों से भी अपील है ज़्यादा से ज़्यादा ताउन करें लोगों के साथ। इस मुश्किल घड़ी में जो हमारे भाई सलाम मुतासिन हैं जो मुश्किल में, हमें उनका साथ देना चाहिए। बढ़ चढ़ के सियासत और तमाम चीज़ों को एक साइड पर रख के हमें फ़िलहाल इस वक्त फौरी इत्तेहाद की ज़रूरत है। जो हमारे भाई मुश्किल घड़ी में है, जिस तरह ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग, मरकज़ी मुस्लिम लीग के अहदेदार और ये तंजीम काम कर रही है, इस तरह बाकी तंजीमों को भी चाहिए कि आके यहाँ पे जो है अपना फ़र्ज़ निभाएँ और लोगों के मुश्किल की घड़ी में लोगों का साथ दें। जी। मुजफ्फरगढ़ तहसील अलीपुर के 26 मुआज़ात ज़ेरे आब आ गए हैं। इस वक्त वहाँ पर हालात कितने संगीन हैं, तफसील बताएंगे ब्यूरो चीफ साजिद गिलानी। जी साजिद, बताइएगा वहाँ पर इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, मैं इस टाइम मौजूद हूँ मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में, जहाँ पर सैलाब ने तबाहियाँ मचा दी हैं। दरिया चनाब के ऊंचे सैलाब ने तबाहियाँ मचा दी हैं। कई घर, कई ख़ानदान बेघर हो चुके हैं। अजमतपुर का बांध टूटने से तकरीबन मोज़ा सरकी, सीदपुर,
खैरपुर, सादात, ये सारे मौज़े जो है पानी की ज़द में आ गए हैं। इसी तरह से मेरे साथ एक फ़ैमिली मौजूद है जो अपनी जान बचा के बड़ी मुश्किल से दरिया का रास्ता 25 से 30 किलोमीटर का तय करके यहाँ पहुँचे हैं, और देखते हैं कि उनकी क्या मुश्किलात हैं। आइए उनसे जानते हैं। साढ़े पास ॾाढा रेला आए खुद पानी दरिया बाल लोढ़ गए न, माल लोढ़ गए, दाने लोढ़ गए न, तुसा देख सकदो छतूं ढटिया पिन, कई चीज़ कानी बची। असां इत्थे कर अलीपुर आए बैठूं, कई छतों ते चढ़े बैठे न, कई वणे ते चढ़े बैठे न। असां तो परेशान थे, साडे नाल इमदाद करो ते मेहरबानी करो। असां हुण इत्थे अलीपुर आए बैठो, अल्लाह तरफे करे न शाम को रोटी जा कुछ दे वञनि। तुसां हुण में मेहरबानी करो ते साडी इमदाद करो। साडे पानी साडे इलाके ते ॾाढा, साढ़े बाल लोढ़ गए, माल लोढ़ गए, साड़ी कुछ शइ कानी बची। जहीं मकान साढ़े मौजूद पिन वो देख सकदो, साड़ी मेहरबानी करो। साढ़े माल बाल जड़े ॾही छतों ते बैठे हुन कुछ चवाओ, साड़ी इमदाद करो, साड़ी खिदमत करो। कोई असां ॾाढे मजबूर से, ॾाढे तंग से, साड़ी कुछ शइ कानी। जी, इनका कहना था हमारे और भी लोग वहाँ पे फंसे हुए हैं, हमारा माल जानवर और गंदम वगैरह सब वहाँ पे पड़ी है। खुदारा हमारे ऊपर तरस करे, ज़िले इंतज़ामिया हमारे वो दूसरे जो बंदे फंसे हुए हैं उनको रेस्क्यू करने में हमारी मदद करें। जी, साजिद हमें अपडेट कर रहे थे। नौशेरा फिरोज़ में दरिया सिंध में ज़मींदारी बंद टूटने से दर्जनों देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। सैकड़ों मकीन पानी में महसूर हो गए और फसलें तबाह हो गई हैं। मुतासरा लोग अपनी मदद आपके तहत पक्के इलाकों की तरफ मुंतकिल हो रहे हैं, जबकि इंतज़ामिया ताहाल रेस्क्यू के लिए नहीं पहुँची। सजावल में दोल दरिया पुल के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाबी रेला समुंदर की तरफ रवाना है। सैलाब के बायस कितना इलाका ज़ेर-ए-आब आया है, तफसील बताएंगे रिपोर्टर इमदाद शाह। जी इमदाद शाह, बताइएगा। हाँ जी, इस वक्त मौजूद है दुले दरिया खान पुल, जो डिस्ट्रिक्ट सजावल और डिस्ट्रिक्ट ठट्टा की आखिरी सिंधु दरिया की आखिरी पुल है। यहाँ से जो ये निचले दर्जे का सैलाबी रेला खैराफेत से अपनी मंजिल समंदर की तरफ रवां दवां है, और इस सैलाब की वजह से जो मकीन कच्चे में रह रहे थे उनको पुश्तों पर पनाह ली हुई है। और जब उन मकीनों से बात हुई तो उनका कहना था कि यहाँ पर गुज़श्ता 3 दिन से जो बारिश, तेज़ी से बारिश बह रही थी, उस बारिश ने हमारी ज़िंदगी मफलूज बना के रख दी है। और यहाँ पर कोई मेडिकल रिलीफ नहीं मिल रहा है, कोई हमें टेंट वगैरह नहीं मिल रहे। हम अपने आप मदद तहत पुश्तों पे पनाह ली हुई है, और बारिश ने हमारी जो है ज़िंदगी को मफलूज बना के रख दिया है। हमारे बच्चे भी बीमारी में मफलूज हो गए और माल मवेशी भी बीमारी में मफलूज हो गया है। हम ज़िले इंतज़ामिया से ये अपील करते हैं कि हमें कोई टेंट रिलीफ दिया जाए या कोई मेडिकल कैंप रिलीफ दिया जाए कि हमारे मवेशी और हमारे बच्चे ये बीमारी से बच जाएँ। सैयद इमदाद अली शाह, स्पेशल न्यूज़ डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर। इमदाद शाह में अपडेट कर रहे थे। वज़ीर पंजाब अली नवाज शरीफ की हिदायत पर सैलाब मुतासरीन को जरासीम से पाक साफ़ पानी की फराहमी जारी है। पंजाब साफ़ पानी अथॉरिटी अब तक 15,77,000 लीटर पानी 5,25,000 से ज़ायद मुतासरीन तक पहुँचा चुकी है। तर्जुमान महकमा हाउसिंग के मुताबिक महफूज पानी की फराहमी के लिए ज़िले इंतज़ामिया के साथ हंगामी बुनियादों पर काम कर रही है। साहिवाल में सैलाब मुतासरीन को मुश्किलात का सामना है, इस हवाले से मज़ीद तफसील बताएंगे राना सदाम हुसैन। जी सदाम हुसैन, बताइएगा इस वक्त मुतासरीन को किन मुश्किलात का सामना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौज़ा अहमद के बघेला में मौजूद है। हड़प्पा का इलाका है, दागड़ाबाला की मलिका ये गांव है, तहसील चीचावतनी में है। हमारे साथ गांव के नंबरदार भी मौजूद हैं, इलाका मकीन भी मौजूद हैं। जो सैलाबी रेला फसलों का नुकसान कर दिया गया, फसलें तबाह की, लोगों के घरों में भी पानी दाखिल हो चुका है। हिजरत करने पर लोग मजबूर हो चुके हैं। ज़िला इंतज़ामिया की जानब से ऐसी कोई हिकमत अमली या ऐसी कोई सहूलत फराहम नहीं की गई। वो जो कैंप है वो ज़बानी कलामी कैंप है। फ़ोटो सेशन तक किसी एक सड़क पर कैंप लगाया और फ़ोटो बनाया और गायब हो गए। ये वही लोग हैं जिनके वोट से हुकूमतें बनती हैं। इक़्तिदार में MNA साहब आपसे मुखातब हो रहे हैं, MP साहब, आप वोट लेने के बाद छू मंतर होते हैं। अब ये लोग मुश्किल से हैं, मुश्किल का शिकार है। चारा नहीं है जानवरों का, तो लाइफ स्टॉक महकमा की जानब से चारा दिया जा रहा है। लाखों का चारा चला गया होगा अब तक कौमी ख़जाने से, कि ये चारा जानवरों को चला गया। हमारे साथ ये वो लोग ज़िम्मेदार मौजूद हैं जिनके लिए यहाँ तक कोई ऐसी इमदादी चीज़ अब तक कोई नहीं पहुँची, ना कोई ज़िला इंतज़ामिया का कोई एहलकार, कोई अफसर कोई पहुँचा है। सारा वाह फसलें बुड़ गई, तो कोई असा तो इतने चौकीदार ही नहीं है।
सरकारी बंदा कोई वेख्या ही नहीं ना कोई जेड़े हुण पिया देण बे डब्बे चावलां दे पड़ाउण इत्थे कोई साडे मूँह ते आवे कोई डब्बा चावलां कोई खाना नहीं बनदा पिया कोई बंदा ही मत्थे कोई तेरे तो सिवा जदण दा रुड़े पिया फसलां बुड़ गईयां घर ढाए गए ते बैठा नार मालक के कोई शायद साडे कोल आई। कारकर्दगी देखें जी जरा जिला इंतजामिया की तहसील चीज़ावनी का इलाका है। असिस्टेंट कमिश्नर साहब कल हमें कह रहे थे कि हमने बहुत सारा खाने का अरेंज किया है, देगें भर रही थी। ये वो लोग हैं जो देगों के बारे में बताएंगे। कोई देग नहीं कोई देग छाड़ते थे देगड़ी भी नहीं आई तो डंगर आ भुखे मरते पे तुहाडे सामने तकरीबन आबादी तो इतने होगी 13-14 की आबादी होगी। वोट 13-14 वोट है 18-1900 वोट है। ये मुतासिन अहमद के बघेला हमारे साथ मौजूद थे। इनका कहना है कि यहाँ पे कोई ऐसा इंतज़ामिया का अफसर कोई नहीं आया। तहसील चीचावनी का इलाका, असिस्टेंट कमिश्नर साहब एक कश्ती में बैठ के फ़ोटो बना के और लगा रहे हैं कि जी हमने ये कर दिया हमने वो कर दिया। अभी हम लोग एक गांव में गए थे तो हमें लोगों ने बताया कि वो जो कश्ती लगाई हुई है वहाँ पे उनके पास पेट्रोल नहीं था। तो शर्म का मकाम है मकामी सियासतदानों के लिए और उन अफसरान के लिए जो झूठी फर्जी रिपोर्टें बना के आला हुकाम को भेज रहे हैं। वज़ीर आला साहिबा आपका ऐसा इक़दाम है, आप के ऐलानात हैं पता नहीं या आप इन लोगों को फंड दे रही हैं, लेकिन ये जो हमारे साथ ज़िम्मेदार लोग खड़े हैं इनको अभी तक कोई ऐसी सहूलत कोई ऐसी इमदादी टीम यहाँ पर नहीं पहुँची। ना तो ये तौबा नौज़ बिल्लाह कोई भिखारी है कि ये हुकूमत से या किसी दूसरी तंजीम से कोई भीख मांगना चाह रहे हैं। इनका हक है, इन्होंने वोट आपके वोट से इनके वोट से इक़्तिदार बना है और जो सियासतदान है वो इस तरह गायब हुए हैं जिस तरह कभी इस इलाके में कोई सियासतदान नाम की चीज़ कोई नहीं। बहुत शुक्रिया सदाम हुसैन हमें अपडेट कर रहे थे। मज़ीद तफसीलात से आपको आगाह करते चले। डेरा गाजी खान में निजी बैंक में नामालूम मुल्जिमान की फायरिंग से बैंक मुलाजिम जाबहक हो गया। हमलावर मौका से फरार होने में कामयाब हुए जबकि पुलिस ने जाए वक़ुआ को घेरे में लेकर शवाहिद इकट्ठे करना शुरू कर दिए हैं। थाना शालीमार पुलिस ने एसपी सिविल लाइंस चौधरी असर अली की हिदायत पर कार्रवाई करते हुए भेगेवाल रोड से मुलजिम अरशद अली को गिरफ्तार करके उसके कब्जे से 10 किलो 200 ग्राम चर्स बरामद कर ली है। मुलजिम ने शेराकोट से मंशियात खरीदने का एतराफ़ भी किया है। मुकदमा दर्ज करके इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया गया। कसूर खुडिया खास में नशावर अद्वियात की फ़रोख्त पर डिप्टी कमिश्नर इमरान अली की हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर का मेडिकल स्टोर पर छापा। स्टोर मालिकान ने डॉक्टर और अमले पर तशद्दुद करके यरगमाल भी बनाया। वाक़े की फुटेज स्पेशल टीवी को मौसूल हो गई। अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करते चले। डेरा गाजी खान में ब्रेक फेल होने के बायस फ्रूट से लोडेड ट्रक गाड़ी पर उलट गया। हादसे में एक ही खानदान के 3 अफराद जाबहक हो गए जबकि 2 शदीद जख्मी हुए। रेस्क्यू टीमों ने जख्मियों को तिब्बी इमदाद के बाद अलामा इकबाल टीचिंग हस्पताल मुंतकिल किया जबकि पुलिस ने मौका पर पहुंचकर ट्रैफिक बहाल कर। वज़ीर आला पंजाब मियां नवाज शरीफ के तजावुज़ात से पाक लाहौर विजन के तहत डिप्टी कमिश्नर सैयद मूसा रज़ा की क़यादत में शहर में ग्रैंड ऑपरेशन जारी है। गुरु मांगट रोड पर मुस्तकिल और आर्जी तजावुज़ात मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दी गई। सड़कें ट्रैफिक और पैदल चलने वालों के लिए बहाल कर दी गई हैं। ज़िला इंतज़ामिया ने बिला इम्तियाज़ कार्रवाई और ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल दरामद का ऐलान करते हुए शहरियों से तजावुज़ात की निशानदही के लिए कंट्रोल रूम और सोशल मीडिया पर राब्ते की अपील की है। मुल्तान में पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। कार्रवाई के दौरान 2 बदनामे ज़माना मंशियात फरोशों से 1 किलो चर्स और 1200 ग्राम आइस बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिए गए। CPO के मुताबिक जराइम पेशा अनासर के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ जारी रहीं। डेरा गाजी खान में मुल्क के मुख्तलिफ शहरों और सूबों में नौजवान नस्ल में मंशियात और फहाशी के फैलाव पर तशवीश बढ़ रही है। मज़ीद तफसील देखते हैं ब्यूरो चीफ अब्दुल रज़्ज़ाक़ की रिपोर्ट में। जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं स्पेशल टीवी टीम का शुक्रिया अदा करता हूं और उसके बाद स्पेशल टीवी स्क्रीन की बदौलत अपने पाकिस्तान के तमाम इदारों तक ये अपना पैगाम ज़रूरी समझता हूं पहुंचाना, अपनी आवाम तक पहुंचाना। और इसमें मैं ये बताता चलूं हमारे मुल्क वतन मादरती पाकिस्तान हर सूबे में हर शहर में मुल्क दुश्मन अनासिर एक एजेंडा एक साजिश कह लें उनके मुताबिक हमारी जो यूथ
नौजवान नस्ल है उसको बर्बाद करने के लिए दो मर्ज जो है वो बड़ी तेज़ी के साथ फैलाए जा रहे हैं, जिनमें सैर फहरस जो है मंशियात जैसी जो लानत मर्ज है इसको भी बड़ी तेज़ी से फैलाया जा रहा है। और इसी तरह से अगर बात करें मुख्तलिफ शहरों में आपको मुख्तलिफ पॉइंटों पे कूबा खाने जो है, जो फाशी के अड्डे हैं, जिनकी वजह से एड्स जैसी जो मर्ज है वो भी बड़ी तेज़ी के साथ यूथ नौजवान नस्ल को अपनी लपेट में ले रहा है। इसमें मैं बताता चलूँ, डेरा गाजी खान ऐसे बहुत से पॉइंट हैं जहाँ पे मंशियात जो है वो सेल किया जाता है, और ऐसे बहुत से पॉइंट हैं जहाँ पे कूबा खाने अरसे दराज से फाशी के अड्डे कायम हैं। पुलिस भी गाय बगाए अपनी कार्रवाइयाँ करती हुई दिखाई देती है, लेकिन ऐसे बहुत से और भी इदारे हैं जिनको कार्रवाई करना मैं समझता हूँ कि ज़रूरी है अपनी यूथ नौजवान नस्ल को बचाने के लिए। इसी तरह से मैं बताता चलूँ, थाना गदई चौकी लारी अड्डा जहाँ पे अरसे दराज से कूबा खाने जिनको बज़ाहिर लोग जो है ख्वाजा सरा कहते हैं, ज़राए बताते हैं वो ख्वाजा सरा नहीं है, मुख्तलिफ शहरों से यहाँ इन्होंने आके पॉइंट कूबा खाने अरसे दराज से कायम कर रखे हैं, और रात 8 बजे से लेके सुबह अजानों तक ये जो है रोड के ऊपर, उस रोड पे जो जनरल बस स्टैंड शहर को मिलाने का वाहिद रास्ता है, उस रोड पे खड़े होते हैं, जिनकी वजह से फैमिलीज वहाँ पे मुअज़्ज़िज़ीन, शहरी राहगीर गुजरने वाले वो सख्त परेशानी के आलम में होते हैं। ये जिस तरह से फाशी को फैला रहे हैं, ज़रा ये भी बता रहे हैं इनमें से बहुत से ऐसे भी हैं जो खुद को ख्वाजा सरा कह रहे हैं, एड्स जैसी मर्ज में ये लोग मुब्तला हैं, और रात की तारीकी में यहाँ पे शहर के मुख्तलिफ जगहों से बिलखसूस जो नौजवान जो लड़के हैं जिनकी एज 10 साल से लेके 20-22 साल तक उनकी एज है, वो इन कुबा खानों में नजर आते हैं, और अपने स्पेशल टीवी स्क्रीन की बदौलत तमाम अपने रियासती इदारों को मैं ये मैसेज और ये अपील करता हूँ, और बिलखसूस हमारे पंजाब गवर्नमेंट को ये अपील करता हूँ, खुदारा यूथ नौजवान नस्ल को बचाएं। ये जो दो मर्ज बड़ी तेजी से फैल रहे हैं, और मैं समझता हूँ ये हमारे मुल्क दुश्मन अनासर का एक एजेंडा और एक साजिश है। इस साजिश को हमने मिल के किसी भी सूरत में कामयाब नहीं होने देना। अपनी यूथ जो हमारी नौजवान नस्ल है उसको हमने हर सूरत में बचाना है। कैमरामैन टीम के साथ अब्दुल रज़ाक खोसा, स्पेशल टीवी, डेरा गाजी खान। सुयासल डिफेंस रोड पर वाक़े नाले की तामीर 1 साल से ताख़ीर का शिकार है। ठेकेदार खुदाई के बाद गायब हो गया है। तफसीलात के मुताबिक नाले में आए रोज़ गाड़ियाँ गिरने के हादसात भी सामने आ रहे हैं। मकामी अफराद ने सुस्त रवि पर तशवीश का इजहार करते हुए फौरी काम मुकम्मल करने का मुतालिबा कर दिया। दसबेला में बलूचिस्तान अकेडमिक फाउंडेशन हाई स्कूल के तलबा और तलबात सराफा एहतजाज बन गए। ये सब आखिर क्या मामला है, तफसील बताएंगे इकबाल कमर। जी इकबाल, बताइएगा क्या मामला है, तलबा एहतजाज पर क्यों उतर आए हैं? इस वक्त हम बलूचिस्तान अकेडमिक फाउंडेशन स्कूल में मौजूद हैं, जहां पर नन्हे मुन्ने तलबा और तलबात सरापा एहतजाज हैं। आइए उनसे जानते हैं, इन बच्चों से, कि आज के आपके एहतजाज का क्या मकसद है। कर रहे हैं आप लोगों के एहतजाज का मकसद क्या है? सबसे पहले सर अस्सलाम वालेकुम। हमें जो है इस तरह से ये फैसला कबूल नहीं है। इस तरह से अब हमारे स्कूल की पहले से कौन सा फैसला, क्या फैसला हुआ है? सर यही कि हमारी प्रिंसिपल को चेंज किया जा रहा है। हमारी प्रिंसिपल जो है सही है, सब कुछ सही चल रहा है। अब जो है ये सही नहीं है कि जो है हमारी प्रिंसिपल को अचानक से हटाया जा रहा है, और जो हमारे स्कूल की पहले से ऑलरेडी बहुत सारी मुश्किलात है। हमारी स्टडी भी 2 दिन से डिस्टर्ब है। हमें ये जो है मतलब फैसला जो है कबूल नहीं है। हम अपनी मैम को ऐसे नहीं छोड़ेंगे। जी बेटा, हम इसलिए एहतजाज करें कि ऐसी साहब ने क्या है, मैडम को ऑर्डर दिया कि आप अपनी प्रिंसिपल की सीट पर, हम नहीं चाहते कि हमारे प्रिंसिपल हमारे चेंज हो जाए स्कूल से। इसलिए कि अभी हमारी बहन ने भी बताया हमारे स्कूल का सिस्टम निज़ाम सब कुछ सही चल रहा है, इससे बेहतर है हमारा माहौल इधर उधर हो जाए, इसके बेहतर है। तो आप लोग चाहते हो कि आपकी प्रिंसिपल का ट्रांसफर ना हो, और आप इसलिए एहतजाज कर रहे हैं? जी बिल्कुल, हम लोग इसलिए एहतजाज में खड़े हैं कि हमारी प्रिंसिपल यही रहेगी। इंशाल्लाह हम किसी को गेट से अंदर आने की इजाज़त नहीं देंगे और प्रिंसिपल को। कितने दिन तक ये एहतजाज जारी रखेंगे? जब तक ये बात रहेगी हम तब तक करेंगे। मैं भी यही कहना चाहूँगा कि हमें और कोई भी प्रिंसिपल नहीं चाहिए, और कोई अगर प्रिंसिपल आती भी है तो हम उसे अंदर हमारे स्कूल में इंटर होने भी नहीं छोड़ेंगे। हम तब तक धरना देंगे जब तक ये प्रॉब्लम सॉल्व ना हो जाए, और इसी प्रॉब्लम की वजह से हमारा सारा स्टडी का सिस्टम भी रुका हुआ है।
कितने दिनों से आप लोगों के स्टडी का ये जो सिलसिला है वो रुका हुआ है? जब से प्रॉब्लम शुरू हुई है तब से ही हमारा सारा स्टडी का सिस्टम रुका हुआ है। थैंक यू बेटा। ये बलूचिस्तान एकेडमिक फाउंडेशन स्कूल के तलबा तलबात जो अपनी प्रिंसिपल के अचानक हटाए जाने पर सरापा एहतजाज हैं। जी, डेरा गाजी खान में शहरी सरापा एहतजाज बन गए हैं। ये सब आखिर क्या मामला है, तफसील बता रहे हैं लियाकत अली। जी लियाकत, बताइए। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ शहर डेरा गाजी खान। ये शहजाद कॉलोनी है। जैसा कि इनका यहाँ पे एक दरीना मसला आया जा रहा है। गुज़िश्ता कई साल हो चुके हैं यहाँ सेवरेज का पानी रोडों में खड़ा हो जाता है। यहाँ आज लोग सराफा एहतजाज है। इनसे बात करते हैं इनका मसाइल कितना अरसे से है और इनका मसले का हल क्यों नहीं किया जा रहा है। और जैसा कि हमारे MP हनीफ पिताफी साहब गोया वोट के लिए तो आ जाते हैं, या अपने वोट वगैरह ले जाते हैं, लेकिन आवाम को सहूलत फराम नहीं करते। गलियों पे टफटेल वगैरह लगाया जाता है, लेकिन यहाँ रोड पे जो गलियों कूचों का तमाम पानी सेवरेज का गंदा यहीं पे खड़ा हो जाता है। यहाँ आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। यहाँ पे कुछ शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं ये क्या पैगाम देना चाहते हैं। जी भाईजान, क्या कहना चाहते हो? ये कई अरसों से जैसा कि ये पानी आपका गलियों में और रोडों में खड़ा होता है, इसके हवाले से क्या कहते हो? जी भाईजान, सबसे पहले मेरी ये बात है, मेरी उम्र इस टाइम 32 साल है। 32 साल में मैंने आज तक यहाँ पे मतलब कि अच्छी सफाई वाला माहौल नहीं देखा। दूसरे नंबर पर ये बात है कि भाई यहाँ पे जो निकासी का मसला है, वो गलियों में तो निकासी सेवरेज है, लेकिन हमारा जो मेन रोड है शहजाद कॉलोनी का, यहाँ पर निकासी बिल्कुल नहीं है। हम कंप्लेंट वगैरह करवाते हैं, कंप्लेंट में हमारे 10-10, 15-15 दिन के बाद कोई बंदा यहाँ पर आता है, कोई गाड़ी आती है, पानी निकालते हैं। हमारा ज़्यादा मसला जो है वो सेवरेज का है। हमारे इस रोड पर सेवरेज बिल्कुल भी नहीं है, जिससे हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं। हम कमिश्नर साहब, CM पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा, उसके बाद हमारे हनीफ पिताफी साहब हो गए, हम उनसे अपील करते हैं हमें इस अजाब से निजात दिलाएं। हमारे छोटे छोटे बच्चे बीमार हो रहे हैं, हमारे बुज़ुर्ग बीमार हो रहे हैं, नमाजी हजरात यहाँ से नहीं गुज़र सकते। हमारे लिए बहुत बड़े मसाइल हैं। हम इतना परेशान हैं, इतना टेंशन में हैं। हमारा गुज़र औकात भी बड़ी मुश्किल से, हम खाना खाते हैं, हमारे गंदी स्मेल आती है, हम बैठे होते हैं, दुकानें हैं, कस्टमर नहीं आते हमारे यहाँ पर, हम इतना परेशान हैं। हाँ जी बिल्कुल, कस्टमर नहीं आते। जैसा कि CM पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज़ का एक वियंता साफ़ सुथरा पंजाब, लेकिन यहाँ साफ़ सुथरा तो दिखाई नहीं दे रहे। यहाँ पे आवाम मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इन सेवरेज की पानी की वजह से इनके बच्चों में मुख्तलिफ बीमारियाँ जन्म ले रहे हैं। इनका आला हुकाम से यही अपील है, बराए मेहरबानी करके हमारे दरीना मसले को हल किया जाए। जी बहुत शुक्रिया। लियाकत अली हमें अपडेट कर रहे थे। जामशोड़ों में बढ़ती बदअमनी के खिलाफ जमीयत उलमा इस्लाम फ़े की ज़ेर निगरानी में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई, जिसमें सियासी, समाजी और कारोबारी नुमाइंदों ने शिरकत की। 5 रुकनी कमेटी तश्कील दी गई और इंडस हाईवे पर धरने का ऐलान भी किया गया। ताहम पुलिस हुकाम की यकीन दहानी के बाद एहतजाज मौखर कर दिया गया। CCPO बिलाल सदीक एमियाना की सरबराही में मुनक़िदा प्रोमोशन बोर्ड ने लाहौर पुलिस के मुख्तलिफ विंग्स के 693 हेड कांस्टेबल्स को ASI के ओहदे पर कन्फर्म कर दिया। इजलास में DIG एडमिन इमरान किश्वर, SSP डिसिप्लिन हसन जावेद भट्टी और SSP लीगल गुलाम हुसैन चौहान शरीक थे। CCPO ने तरक्की पाने वाले एहलकारों को मुबारकबाद देते हुए शहरियों को बरवक्त इंसाफ की फराहमी के लिए मेहनत और दयानतदारी से काम करने की हिदायत की है। समुंदरी में थाना सिटी पुलिस ने सिटी पुलिस ऑफिसर फैसलाबाद की हिदायत पर ASI मोहम्मद अकरम की 38 साला खिदमत पर एजाज़ी अलविदाई तकरीब मुनक़िद की। DSP आफ्ताब साबिर, SHO आफ्ताब वसीम और यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर अजहर अब्बास जावेद समेत दीगर अफसरान ने शिरकत की और मोहम्मद अकरम को फूलों के गुलदस्ते और तोहफ़े भी पेश किए गए। DSP ने कहा कि मोहम्मद अकरम की ईमानदाराना खिदमत महकमा पुलिस में याद रखी जाएंगी। बाद अज़ा उन्हें पुलिस प्रोटोकॉल के साथ घर पहुंचाया जाएगा। कहूटा में बहरिया फाउंडेशन कॉलेज के ज़ेर एहतमाम एक निजी होटल में तकरीब तकसीम इनामात मुनक़िद हुई, जिसमें नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा और तलबात को शील्ड्स भी पेश की गई। तकरीब में वालिदैन, असातिज़ा और मकामी शख्सियात समेत रिटायर्ड आला अफसरान ने शिरकत की और इस इक़दाम को बच्चों के मुस्तकबिल के लिए मस्बत करार दिया। दड़ों और गिरदोनुमा में बारिश के बाद रेतीले इलाकों में नायाब खुम्बी सब्जी ज़मीन से निकल आई, जिसे व्यापारी मंडी में 600 से 800 रुपये किलो फ़ी के हिसाब से फ़रोख्त कर रहे हैं। शहरी इसे खाने के साथ साथ दूसरे शहरों में रिश्तेदारों और दोस्तों को बतौर तोहफ़ा भी भेज रहे हैं, जबकि इससे रोज़गार के मौके भी पैदा हुए हैं।
DHA फेज 6 लाहौर के ओली रेस्टोरेंट में जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौका पर गौरी आरफन सेंटर के बच्चों के लिए खसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया, जहां CEO शाहिद हाफिज वड़ाइच और टीम ने बच्चों को खुशामदीद कहा और पुरतकल्लुफ़ खाना भी पेश किया। जैसे कि आपको पता है कि आज हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन है। हमने इसी खुशी के मौका पर यह स्टार्ट किया है कि गरीब बच्चों को खाना खिलाया जाए, क्योंकि हमारे नबी करीम का फरमान है कि जो भी बेहतरीन सदका वो है जो गरीब बच्चों को खाना या भूखे को खाना खिलाया जाए। तो सो हमने इसलिए ये स्टार्ट किया कि सबसे पहले इन गरीब बच्चों को जो भी खाना खिलाता है अल्लाह ताला उसका दस्तरखाना वसी करता चला जाता। बाकी ओली रेस्टोरेंट की तरफ से हम मज़ीद भी ये काम करते रहेंगे। हर सैटरडे को हमने प्रोग्राम बनाया है कि बच्चे आएँ और खाएँ, फ्री में खाना खाएँ। स्पेशल टीवी से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें सिर्फ और सिर्फ स्पेशल टीवी।